गया था मेरा पीआर पैकेज। और फिर क्या, उसको रखा टेबल पर और चाकू लेके मैंने उसको अच्छे से मतलब खोलने की कोशिश की कि अंदर का प्रोडक्ट डैमेज ना हो जाए। एंड देन मैंने जल्दी से खोल दिया क्योंकि मुझे इतनी ज़्यादा वो थी कि जल्दी से देख लो इसके अंदर है क्या। ठीक है, तो फिर इसमें देखा तो मैंने नॉलोजी का प्रोडक्ट था, ये था एक्ने डीप क्लियरिंग क्लींजर एंड ये था सीरम। सो इसका रिव्यू मैं डालूँगी यूज़ करके कैसा है। सो आप रिव्यू देखना एंड तब के लिए बाय।